अस्सलाम वालेकुम फजी टेक के व्यूवर्स, उम्मीद करते हैं आप सारे ठीक होंगे यारो। आज आपको मैं बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो के जो बैकग्राउंड में वॉइस लगाते हैं, फ़नी वॉइस आप कैसे लगा सकते हैं और इसको आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं और जहां से कॉपीराइट फ्री भी हो, और ताकि आपको आगे चल के आपके चैनल पे कोई किसी तरह की स्ट्राइक या वार्निंग ना आए और आप आगे जाके आप अपनी वीडियो को इफेक्टिव बना सकें और आपका चैनल ग्रो कर सकें। चलें आए मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं और सबसे पहले मैं आपको यह बताऊंगा कि हम डाउनलोड कर सकते हैं और लगा सकते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे जी प्ले स्टोर पे। आपको मैं बहुत ही आसान और इजी वे दिखाता हूँ। बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो वीडियो बना कर ये बताते रहते हैं कि यहाँ से आप डाउनलोड करें और यहाँ करें। भाई वहाँ पे रिस्क है बहुत ज़्यादा। जो चीज़ मैंने खुद इस्तेमाल किया और देखा है बराबर उसमें कोई स्ट्राइक कोई इस तरह का इशू नहीं आया, तो वो भी मैं आपको वही वाला रेकमेंड करूँगा जो तरीका मैंने इस्तेमाल किया। सबसे पहले हम मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं कि हम कहाँ से डाउनलोड और क्या तरीका है। चले मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले दोस्तों हम ऐसा करेंगे, हम जाएंगे प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद हम लिखेंगे नाइजीरिया साउंड इफेक्ट, नाइजीरिया साउंड इफेक्ट, नाइजीरिया साउंड इफेक्ट। आपने जाना है नाइजीरिया साउंड इफेक्ट। आपने सबसे पहले वाली जो है इसको ऐसे अपलोड कर देना है। उसके बाद आपने ये देखें नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट, मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल किया हुआ है और आप लोग इसको प्ले स्टोर से जाके इंस्टॉल कर लें और इसका नाम आप क्लियरली देख सकते हैं। सबसे पहले मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया और मैं आपको ये बताऊंगा और डाउनलोड का तरीका भी बताऊंगा कैसे हम डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हमने ये करना है कि नाइजीरिया साउंड इफेक्ट आपने डाउनलोड करनी है ऐप करके। उसके बाद इस ऐप को हमने ओपन करना है। ऐप को हम जब ओपन करेंगे तो हमारे पास इस तरह की सरफेस आ जाएगी। अब आपको मैं एक आध प्ले करके बताता हूँ। इनमें से जो भी आपको पसंद आए आपने जस्ट डाउनलोड के बटन पे प्रेस करना है तो ये डाउनलोड हो जाएगी। प्ले करके मैं बताता हूँ आपको। अब इसी तरह ये जो भी आपको पसंद आए आप डाउनलोड करके उसको डाउनलोड कर सकते हो और ये डायरेक्टली आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।